नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आरजे टेक्निक्स पे। और आज मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताऊंगा जिसके माध्यम से आप 3D रिंगटोन अपने फ़ोन पे सेट कर पाएंगे। उसके साथ साथ आप इजी वे में भी रिंगटोन सेट कर पाएंगे और उसे रिमूव भी करना बहुत ही इजी रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकॉन को दबाकर सेंड मी नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक करके उसको सेव कर लीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जो मैं नए अपडेट करूँ। तो सबसे पहले अपने प्ले स्टोर में जाइएगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप सर्च कीजिएगा सिंपली 3D साउंड रिंगटोन, यहाँ 3D साउंड रिंगटोन। तो जो ऐप आता है इसको इंस्टॉल कीजिएगा। अगर आपको ये ऐप नहीं मिलता है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हूँ, आप वहाँ से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए काफ़ी अच्छा ऐप है, और करीब 1 मिलियन डाउनलोड हुए हैं और रेटिंग आपको इसको 5 में से 4 रेटिंग मिले हैं। तो काफ़ी अच्छा ऐप है। तो टोटल ये 26.74 MB का ऐप है, तो थोड़ा वक्त लगता है, तो इसे सिंपली डाउनलोड कर लीजिएगा। तो डाउनलोड हो जाने के बाद इसे सिंपली आप ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद कुछ ये इस तरह से खुलेगा, तो सिंपली इसे ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद देखिएगा ये प्ले का बटन आता है। जी हाँ, ये प्ले का बटन आता है, कुछ इस तरह से रिंगटोन है। तो मैं यहाँ ज़्यादा सुना नहीं सकता आपको क्योंकि कॉपीराइट इशू हो जाएगा। तो सिंपली आप यहाँ पर टैप कीजिएगा, ये जो 3 लाइन देख रहे हैं वहाँ पर टैप कीजिएगा। तो यहाँ देखिए जो पहला है इसे आप रिंगटोन में सेट कर सकते हैं। दूसरा है आप कॉन्टैक्ट में जाकर किसी 1 पर्सन या 2 पर्सन या 3 पर्सन जिसके कॉन्टैक्ट के लिए आप सेव करना चाहते हैं उसके लिए। और ये नोटिफिकेशन के लिए, जैसे आपके फ़ोन में जीमेल का नोटिफिकेशन आता है, फेसबुक का नोटिफिकेशन आता है, उसके लिए ये सेट कर सकते हैं। और ये अलार्म के लिए होता है, अगर आपके फ़ोन में अलार्म आपको रखना है तो आप ये अलार्म में सेट कर सकते हैं। और अगर आपको किसी में भी कोई भी साउंड नहीं रखना है, अगर रख दिए हैं तो सिंपली ये क्रॉस क्लिक कीजिएगा और सभी कैंसिल हो जाएंगे। जी हाँ, सभी रिंगटोन आपके चले जाएंगे और जो पहले थे वही हो जाएंगे। काफ़ी अच्छा और यूज़फुल ऐप है। आप अगर इसे फेवरेट में भी रखना चाहते हैं तो यहाँ फेवरेट में भी आप इसे जिस ऐप को आपको फेवरेट करना है उस ऐप को आप फेवरेट कर सकते हैं स्टार में दबाकर। तो आप इसे फेवरेट, जैसे ये मैंने स्टार दबाया तो फेवरेट में आ गया। तो काफ़ी अच्छा ऐप है। आप सिंपली सर्च करके भी आप अपना रिंगटोन सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से। तो काफ़ी यूज़फुल और अच्छा ऐप है। अगर आपको ये ऐप पसंद आया हो तो आप जरूर से जरूर इसे डाउनलोड कर लीजिए और यूज़ कीजिए। आशा करते हैं आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं रोज़ आपके लिए ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ लाता रहूँगा। तो मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए आरजे टेक्निकल्स।